પાંડેસરા છલયા નગરના સાગર નામનો માથા ભરી લોકોને હેરાન પરેશાન કરતો હોવાથી સાથે તમાચા મારી ચપ્પુ બતાવી ધમકાવે છે જે અંગે પાંડેસરા પોલીસ મથકે ફરિયાદ કરવા પહોંચેલા પરિવારની અરજી લઈ બીજા દિવસે ફરિયાદની કોપી લઈ જવાનું પોલીસ કર્મીએ કહ્યા બાદ બીજા દિવસે સમજીવી પરિવાર ફરિયાદની કોપી લેવા જતા તે અરજી લેનાર પોલીસ કર્મચારી હાજર ન હતો अन्य पुलिस द्वारा पलेस में, में, रहती हूं। तो मेरा में रहते है नगर में, में मेरा पूरा ये भाई का छोटा लड़का पूरा फैमिली रहता है सागर नाम का लड़का है मेरे लड़के एक रोज भाई लड़के को छोड़ने को आए तो उसको धमकी दिया मारा दो रपड़ उसको चाकू बताया मेरा लड़का भागा फिर अभी कल कल फिर वो ये लड़के को ये लड़के को पर कल रोक लिया रात में दुकान पे आया दूध लेने के लिए तो उसको भी रोक लिया उसको मारा दो रप्पड़ और उसको भी चाकू दिखाया इधर हम आए इधर लिखवाया उसने लिख लिया पुलिस वाले ने और हमको कोई रिपोर्ट वपोर्ट दिया ही नहीं रात को हम आए तो बोलता है पुलिस वाले कि तुम जाओ नीचे और तुम्हारा जहाँ भी रिपोर्ट है कल आना दो बजे को तो तुम्हारा रिपोर्ट ले जाने का पुलिस वाले का नंबर लेके जाने का आज आए तो पुलिस वाले है ही नहीं और दूसरे को बोला तो वो बोलते है कि कहाँ पे तुम्हारा कोई रिपोर्ट विपोर्ट है ही नहीं बोले इधर जाओ ऊपर ऊपर गए तो वो दिखे ही नहीं वो सर का इंतजार कर रहे हो सर आए ही नहीं सर जिसने चाकू दिखाया था उसका नाम क्या उसका, उसका करता है वो उसका नाम है सागर गांगले और और काम भी उसका चाकू का है वो हर किसी को रोक के मारता रहता है फैमिली व मेरा इधर फैमिली रहता है उसको भी बहुत मारता तो वो भाई का टेम्पो का परसों के रोज कान तोड़ दिया चौदह तारीख को उधर झगड़ा बहुत हुआ पुलिस की गाड़ी बुलाते हैं तो भग जाता है हाथ में आता ही नहीं और तीस चालीस लड़के ले कर घूमते हैं वो मारने के लिए और धमकी देते रहते हैं हर किसी को हम हाँ बहन हमारे सब उधर ही रहते हैं रोक लेते हैं वो और धमकी देता है वो वो मारता है मारूँगा मैं इसको चाकू से और क्या करना चाहिए सर कुछ भी करो इधर आओ तो पुलिस सुनते ही नहीं धक्का खाना पड़ता है मेरा नाम देव है देव भालते मैं थे नकल में रहता हूँ मैं कल दुकान पे ताल रहा था तुझे मुझको उसने मुझको मुझको उसने मुझको जो थप्पड़ मारे मुझको ताकू पता क्या बोला तूने किसको बोला तो मैं तुझको बहुत चीज़ मारा ताको पता क्या बोला હાલ તો પ્રજાની રક્ષક પોલીસ અસામારિકો સામે પગલા લોજી પરિવાર ન્યાય મળશે કે અસામારિકો નો આતંક ભોગ આ પરિવાર બનશે તે જોવું રહ્યું